أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب يسر ولا تيسر وتمم بالخير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو لاسٹ کلاس میں ہم لوگوں نے جو غزوہ احد ہے اس کے بعد کے جو حالات تھے وہ ہم دیکھے کہ کس طریقے سے گفتگو اور قرارداد ہوئی، کیونکہ مسلمان جو ہے جو کیفیت ہوئی تھی غزوہ احد میں، تو اس سے مسلمان اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے ہٹ گئے تھے، گھاٹی میں چلے گئے تھے، اور یہاں پر مشرکین کے دل میں اللہ تعالیٰ نے رعب پیدا کر دیا، وہ لوگ بھی بیک آف ہو گئے، حالانکہ وہ جیت رہے تھے پر پھر بھی انہوں نے بیک آف کیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ان کے اوپر خوف طاری تھا تو وہ واپس جانے کی تیاری کرنے لگے. جانے سے پہلے ابو سفیان نے پوچھا کہ بھائی کنفرم کر لیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہ زندہ ہے یا نہیں ہے، اور کچھ قرارداد ہوئی. پھر ابو عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ وہ زندہ بھی ہیں اور تمہاری بات جو ہے سن بھی رہے ہیں. پھر نیکسٹ ایئر کا ان وعدہ کر کے وہ جو ہے وہاں سے چلے گیا. پھر بعد میں جتنے بھی شہید تھے، زخمی تھے، ان کی خبر گیری لینے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ آگے بڑھے. اس میں پھر ہم نے جو ہے غسیل الملائکہ جو صحابی ہے حنظلہ بن ابو عامر، ان کے بارے میں ہم لوگوں نے پڑھا کس طریقے سے ان کی تدفین صحابہ اکرام کی ہوئی. حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ ہے، مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ ہے، کیسے صحابہ اکرام کو، حالانکہ وہ قیامت کے اعتبار سے بادشاہوں کی پوزیشن پہ تھے، قیامت کے اعتبار سے بہت ہی یعنی کہ وکٹری کی پوزیشن پہ تھے، پر دنیاوی اعتبار سے ان کو دفن کرنے کے لیے کفن بھی جو ہے سفیشنٹ موجود نہیں تھا. تو یہ دنیا کی جو چیزیں ہوتی ہے یہ کبھی بھی انسان کی کیا بولیں گے کامیابی یا ناکامی کو ڈسکرائب نہیں کرتی ہے. دنیا کی چیزیں دنیا کے اعتبار سے اپن بولیں گے کہ ارے واٹ جو ہے لاس یا کتنا بڑا نقصان ہو گیا، اور اس حالت میں ایک تو جو ہے شہید ہوئے، ایون مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کو ہم دیکھے کہ ایک ہاتھ کٹا، پھر دوسرا ہاتھ کٹا، پھر اس کے بعد شہید ہوئے، پھر حمزہ رضی اللہ عنہ کو انتقال کے بعد کس طریقے سے ان کے جسم کو یعنی کہ مسئلہ کیا گیا. تو یہ چیزیں کیا ہے، دنیاوی اعتبار سے ہے، جس طریقے سے آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں نا کہ جیسا ہم محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے جو بھائی اور بہن جو بھی اسلامی ہمارے جو ہے فلسطین میں، تو ہم کو بہت ہی برا لگتا ہے دیکھ کر، رائٹ؟ پر یہ کیا ہے، یہ آخرت کی کامیابی کو یا ناکامی کو ڈسکرائب نہیں کرتا. یہ دنیا کی چیزیں ہیں، یہ تو آزمائش کی زندگی ہے، تو آزمائش کی دنیا ہے. یہاں پر تو ایسی چیزیں ہوں گی، پر آخرت کے اعتبار سے جو کامیابی ہے وہ ہم امیجن بھی نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو قرب میں حاصل ہوں گا، جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی مہمانی ہوں گی، ان کو جو نوازا جائے گا قیامت کے دن آخرت میں، تو وہ ہمارے بیونڈ امیجنیشن ہے. تو یہاں پر کیا ہے کہ ان لوگ صحابہ اکرام کے لیے یہ چیزیں اسی لیے آسان تھی کیونکہ ان کے آخرت کا ایمان بہت زیادہ ان لوگوں کا اسٹرانگ تھا. ہمارے لیے یہ ساری چیزیں بہت مشکل ہے کیونکہ ہمارا آخرت کا جو ایمان ہے وہ اتنا جو ہے مضبوط نہیں ہے، جس کو ہم آپ کو مضبوط بنانے کی کوشش کرنا ہے، جس کے لیے ہم کو ایسے جو مجالس ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی اور اللہ کے رسول کی یاد کے جو مجالس ہوتے ہیں، تو اس سے ہمارا ایمان مضبوط ہوتا ہے. اللہ سے دعا کرے اس نیت کے ساتھ شروع کرنے سے پہلے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کو مضبوط کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں آخرت کی تڑپ، آخرت کی فکر اور آخرت کا مقصد ہمارے دلوں میں اللہ تعالیٰ پیدا فرمائے. پھر اس کے بعد ہم دیکھیں کہ غزوہ حمراء الاسد کا واقعہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنا بہترین حکمت والا عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہ ان لوگوں کو چیز کیا، ان لوگوں کا پیچھا کیا، اور آپ کو یقین تھا کہ وہ واپس پلٹ کر آئیں گے. اس کے اندر معبد بن ابی معبد نے بہت ہی زبردست رول ادا کیا اور مشرکین کے دلوں میں جو ہے ایک ڈر پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو ذریعہ بنایا، جبکہ رعب تو اللہ تعالیٰ کی ہی طرف سے تھا. اور کچھ حادثات کے بارے
बारे में हम लोगों ने देखा, गजवे रजी के बारे में देखा कि किस तरीके से 10 सहाबा इकराम को धोखे से अजल और खारा ने जो है कत्ल करवाया, शहीद हुए। और फिर बेरे मौना का 70 सहाबा इकराम उसके अंदर जो है शहीद हुए। टोटल नंबर मैं बता रही हूँ, शहादत, फिर एक सहाबी वापस आए, ये सब चीजा तो खैर हम डिटेल्स में देख चुके हैं। फिर उसके अलावा देखिए कि गजवे बदर दुवम भी हम लोगों ने देखा था, और आपको मैंने होमवर्क दिया था अच्छा ठीक है, गजवे बदर दुवम तो हम लोग चेक कर लिए थे, और गजवे बनू नजीर के बारे में भी हम लोगों ने लास्ट टाइम पढ़ा था, राइट, कि किस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियत कलेक्ट करने गए थे, तो उन लोगों ने आपको मारने की कोशिश की, चक्की के पार्ट फेंककर जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारने की, और दोनों वक्त भी अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचा लिया। दोनों वाकयात साइमल्टेनियसली एक साथ हुए, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका मुहासरा करे, उनको एग्जाइल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर दिया। सूरह हशर में इसका बहुत ही ज्यादा डिटेल्स हमको मिलती है, ठीक है। और फिर उसके बाद आज हम जो पढ़ेंगे वो गजवा खंदक है, जो बहुत ही अहम, बहुत ही इम्पोर्टेंट हमारी गजवात में से एक है। गजवे बदर हो गया हमारा, गजवे ओहद हो गया हमारा, और अब आज हम जो है तीसरा बहुत ही अहम वाक्य देख रहे हैं, गजवे खंदक। और इनफैक्ट ये जो है ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो है ना मुशरिकीन और मुसलमानों के बीच में फाइनल जंग थी, मुशरिकीन और मुसलमानों के बीच में फाइनल जंग थी। अब बाद में जो है गजवे खैबर देखेंगे तो यहूदी के साथ है, तबुक देखेंगे तो वो तो जो है बिल्कुल बाहर, हवाज़िन ताइफ उन लोगों के, और फिर सॉरी क्या है, अपने रोमन्स के खिलाफ है, तो और फिर हुनैन देखेंगे तो ताइफ उनके खिलाफ है। तो आगे की जो फतुहा जंग है वो मुशरिकीन ने अरब, ये कुरैश मक्का के खिलाफ नहीं थे। अब ये जो गजवे खंदक है ये लास्ट जंग थी कुरैश मक्का और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीच में, और यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके फतह के बाद आपने फरमाया कि अब ये लोग हिम्मत नहीं करेंगे, अब जो है ये लोग हम पर चढ़ाई नहीं करेंगे, हम उनके ऊपर चढ़ाई करेंगे। और फिर फतेह मक्का की शक्ल में अल्लाह ताला ने बहुत ही बड़ी फतह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगे नसीब फरमाए। तो अब यहाँ पर हम गजवे खंदक स्टार्ट करेंगे, जो शव्वाल शव्वाल और ज़ीलक़ादा के 5 हिजरी में पेश आया। शुरू शव्वाल में हुआ और ज़ीलक़ादा में ये एंड हुआ, एक महीने का था, और 5 हिजरी जो था साल उसमें ये गजवा पेश आया। क्यों क्या हुआ भाई, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हकीमाना इकदाम किए थे, यानी कि जो गजवा हमराउल असद का वाकया जो पेश आया कि आपने खुद हार के बावजूद भी चेस किया था उन लोगों को, तो उसके बदौलत हर तरफ क्या हो गया था, अमन अमान छा गया था। और गजवा बनू नजीर के बाद 1.5 साल से ज्यादा अरसे तक कोई काबिले जिक्र वाकया पेश नहीं आया, और ऐसा लगता था कि अब मुसलमान अपने दीन की इशाद, अपने अहवाल की इसलाह के लिए कुली तौर पर फारिग हो चुके हैं, यानी कि अब कोई भी खतरा भी नहीं था, अतराफ कोई भी ऐसा वाकया भी पेश नहीं हुआ उन लोग, ना मुशरिकीन की तरफ से कोई इकदाम हुआ, और इवन यहूदी भी क्या हो गए, ठंडे हो गए। एक तो बनु कैनुका 2 हिजरी के बाद, जंगे बदर के बाद निकाल के फेंक दिए गए थे। अब सेकेंड जो ग्रुप था बनु नजीर, उनको भी जो है 4 हिजरी के बाद उनको गजवे ओहद के बाद निकाल के फेंक दिया गया। अब एक एक ही उनके पास जो कबीला था बनू खुरैजा का वो बचा हुआ था, और वो शराफत से अपनी जगह जो है था, और कोई दूसरी चीज अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर पेश नहीं आ रही थी, तो ऐसा लगता था कि मुसलमान अब सुकून में आ गए हुए हैं। और फिर क्या है, लेकिन ये यहूद थे, ठीक है, जिन्हें हजरत मसीह अलैहिस्सलाम ने सांप के या सांपों की औलाद कहा है, सांप या सांपों की औलाद कहा है, कौन, ईसा अलैहिस्सलाम ने, जिन्हें गवारा ना था कि मुसलमान चैन की सांस ले सके। चुनाचे खैबर में क्याम करने और मुतमईन हो जाने के बाद उन्होंने साजिश और पस पर्दा हरकतें शुरू कर दी। अब वहां पर जाकर, हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने से निकाल दिए थे, अब उनका और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई ताल्लुक नहीं था, बदमाशी करे थे, गद्दारी करे थे, सजा मिली थी, अगर जो है इंसानियत की बात तो ये थी कि खामोश हो जाते, पर वहां पर भी क्योंकि उनके फितरत में ये चीज है, तो वहां से साजिशें उन्होंने शुरू कर दी। अहले मदीना के खिलाफ कबाइल अरब का एक निहायत जबरदस्त लश्कर लाने में कामयाब हो गए। अहले सैर कहते हैं कि यहूद खैबर के 20 जो सरदार थे, यहूद खैबर के जो 20 सरदार थे,
और रहनुमाए कुरैश के पास गए और उन्हें मदीने के खिलाफ जंग पर आमादा किया। अब क्या करे, पहले क्या करे, कुरैश के पास गए, कौन, यहूद के 20 सरदार, और पहले कुरैश को भड़काए और बोले कि देखो उन लोग जो है कैसे सुकून से बैठे हुए, तुम लोग क्या भूल गए अहद में क्या हुआ था, बदर में क्या हुआ था, पुरानी बातें, और तुम्हारे रिश्तों में उन लोगों ने फूट डाल दी, और ऐसा और वैसा उनके खिलाफ आमादा कर दिए। और फिर क्या है, बोले कि अगर तुम जंग करेंगे तो हमारी तरफ से जो है तुम्हारे 100% मदद मिलेगी। कुरैश को होना क्या था, तैयार हो गए। फिर ये लोग क्या करे, बनू गतवान के पास गए, उनको भी तैयार करे, ऐसी अलग अलग कबाइल के पास जाके क्या है, उन लोगों को जो है आमादा कर लिए, और सारे लोगों ने उनकी जो है बात मान ली। फिर उसके बाद ये हुआ कि जंग के लड़ने के लिए जो है मंजूर उन लोग कर लिए। इसके बाद सारे कबाइल को एक मुनज्जम प्लान के तहत इस तरह हरकत दी कि सब के सब एक ही वक्त मदीने के अतराफ में पहुंच गए, यानी कि पूरे मिलके डिसाइड करें अतराफ, उन लोग क्या करें, एज अ क्या बोलेंगे कि गश्त के तौर पर निकले और अलग अलग कबाइल को जा रहे, बहकाते जा रहे, भड़काते जा रहे, ठीक है। और ऐसे ऐसे लोगों को भी बहकाए जिसका डायरेक्ट ताल्लुक नहीं था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, यानी कि उनको क्या बोलेंगे कि भाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना उनका ताल्लुक था ना उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से था, वो लोगों का आमना सामना था नहीं, पर उनको भी क्या है कि या तो कोई ना कोई बात करके बहकाए, या फिर दीन की जो है क्या बोलेंगे कि सेंटिमेंट से बहकाए, या फिर क्या है कि माल की क्या बोले लालच देकर बहकाए। तो अलग अलग तरीके से अलग अलग कबाइल के बहका कर मुनज्जम ऐसा करे कि एक ही वक्त सब मदीने के अतराफ क्या है पहुंच गए। अब यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी डेफिनेटली हाथ पे हाथ रख के तो नहीं बैठे हुए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हमेशा अलर्ट रहते थे और हमेशा अपनी क्या बोलेंगे कि सहाबा इकराम को पूरा चेक करवाते रहते थे, पेट्रोलिंग करते रहते थे और फिर सारी मालूमात करते रहते थे। अब जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इज्तिमा और हरकत की जैसा खबर पहुंची, और वो भी बिल्कुल टाइम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर पहुंच गई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सहाबा इकराम को जमा करें, मशवरा करें कि ऐसी सिचुएशन है कि हर जगह से, हर तरफ से, हर कबीला हमारे पर चढ़ाया है, तो अब हम आपको क्या करने का है। तो सारे सहाबा इकराम परेशान थे कि ऐसी सिचुएशन में जहाँ इतनी बड़ी तादाद में, अब देखिए कि जो जंगे बदर थी उसमें 1,000 जो है मुशरिकीन थे, ठीक है, जंगे ओहद में 3,000 मुशरिकीन थे, पर अब यहाँ पर 10,000 मुशरिकीन, यानी कि जंगे ओहद से 3 गुना बढ़कर तादाद में मुशरिकीन आ रहे थे, जबकि मुसलमानों की अगर कुल तादाद जो स्कॉलर्स बताते हैं वो 4,000 के अराउंड, 3,000 के अराउंड जो है बताया जाता है, सबको मिला के मर्द औरत सबको मिलाएंगे तो भी मैक्स मैक्स 3 से 4 हजार जो है उनकी फिगर थी। तो अब इतने सारे जो 10,000 जो लश्कर आ रहा है और फुल वो लोग तैयारी के साथ आ रहे हैं, राइट, तो अब ऐसी सिचुएशन में क्या किया जाए, कैसा अपना जो है दिफा करें, कैसे अपने औरतें बच्चों को अपने घरों को अपने माल और दौलत अपने बागात अपने मवेशी जानवर हर चीज जो भी उनके पास है सर उसको कैसा बचाएं। तो सलमान फारसी रज़ा ताला उन्होंने जो फारस के रहने वाले थे उन्होंने खंदक खोदने का मशवरा दिया। अब वो जो है सलमान फारसी रज़ा ताला ने यहाँ पर किसी वजह से जो है मदीना आज गुलाम के तौर पर आ गए थे, खरीदा और बेचा गया था उनको, उनको जो है क्या बोलेंगे कि अगवा करके उनको यहाँ पर मदीना में बेच दिया गया था। तो बहरहाल उन्होंने मदीना में थे और उन्होंने इस्लाम जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर उनको मिली कि नबी आ गए हुए हैं, जबकि वो पहले ईसाई थे, तो उनको जैसे खबर मिलती है वो इस्लाम कबूल कर लेते हैं। अब यहाँ पर उन्होंने ये मशवरा देते हैं कि हम जो है इस तरीके से खंदक खोदेंगे, और खंदक खोदने का जो आइडिया था वो बिल्कुल भी न्यू था सहाबा इकराम के लिए। तो बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये राय पसंद आई, सब लोगों ने इसके ऊपर इत्तेफाक किया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मदीने के जहां पर से मुशरिकीन हमला करने का चांस था वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है खंदक खोदने का हुक्म दिया, क्योंकि मदीना इस तरीके से सिचुएटेड है, मदीना इस तरीके से है कि मशरिक मगरिब और जुनूब तीनों अतराफ में जो है लावे की चट्टाने हैं, हर तरफ से जो है बड़ी बड़ी चट्टाने, जिसकी तरफ जिसकी वजह से 3 साइड से प्रोटेक्शन है, शुमाली इलाके लश्कर से जो है दाखिले के लायक था, लिहाजा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी जानेब
हर्रा शर्किया और गरिबिया के दरमियान का सबसे तंग मुकाम मुंतखब किया, जो कम व पेश 1 मील पर जो है मुश्तमिल था। वहां खंदक खोद कर दोनों हर्रों को मिला दिया गया, यानी कि जो जगह पर जो वैली ओपन थी जहां से जो है लश्कर आ सकता था, तो वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खंदक खोदने का हुक्म दिया। मगरिब में ये खंदक क्या है, सुला पहाड़ी के शुमाल से शुरू होती थी और मशरक में मुकाम शेखैन के पास हर्रा शर्किया के एक बड़े हुए सिरे से जा मिलती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर 10 आदमियों को 40 हाथ खंदक खोदने का काम सौंपा। अब देखिए कि सहाबा इकराम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिवाइड करें, अब इससे ये भी समझ में आता कि कैसा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिस्टमैटिक काम करते थे। सिर्फ ये नहीं बोले कि चलो भाई जितने भी सहाबा इकराम थे जाओ तुम जाके लश्कर खोदो, सॉरी खंदक खोदो, अब कोई एक तरफ जा रहा, कोई एक तरफ जा रहा, कोई कहीं पर कर रहा, लाइन टेढ़ी बिंगी हो रही, नहीं, आप पूरा तरतीब में उनसे ये काम करवाए। हर एक 10 सहाबा इकराम के ऊपर क्या है, 40 40 हाथ खंदक खोदने का जिम्मेदारी सौंपे, खुद खंदक खोदने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद खंदक खोदने और मिट्टी ढोने में शरीक हो गए। और ये क्या है कि एक बहुत ही अच्छे लीडर की क्वालिटी होती है कि वो सिर्फ हुक्म नहीं देता बल्कि खुद उसमें मुब्तला होता है। लोग क्या है, रिच पढ़ते जा रहे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब देते थे, नेज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिज पढ़ते थे और लोग जवाब देते थे। लोगों ने खंदक खोदने में बड़ी मशक्कतें बर्दाश्त की, बिलखुसूस जाड़े और भूख की शिद्दत, यानी कि वो मौसम कैसा था, जाड़े और खाने का बिल्कुल इंतजाम नहीं था। और सारे सहाबा इकराम अगर ये काम में लगे हुए हैं तो फिर उनके जो फाइनेंशियल है उसके ऊपर बहुत बड़ा असर हो रहा था। और प्रीवियस जितने भी जंग हुए थे ऑलरेडी सहाबा इकराम उसमें कितना कि छिले हुए थे। चुनाचे हथेली भर जो हथेली भर जो लाए जाते थे और बू देने वाली चिकनाई के साथ खाना बना दिया जाता था। जो भी रहता था वो क्या है कि सॉरी जौ है, वो जौ लाए जाते थे, उसको क्या करते थे, चिकनाई के साथ खाना बनाया जाता था ताकि इसी इसी को लोग जो है खा ले, हालांकि हलक से इसका उतरना मुश्किल होता था। लोगों ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भूख की शिकायत की और अपने अपने पेटों पर एक एक पत्थर बांधा हुआ दिखलाया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपने पेट पर 2 पत्थर दिखला दिए। तो यहाँ पर सिर्फ सहाबा इकराम सफर नहीं हो रहे थे बल्कि इवन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उसी हालात से गुजर रहे थे और उससे भी ज्यादा सख्त हालात थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपने पेट पर 2 पत्थर बांधे हुए थे। खंदक की खुदाई के दौरान में बाज निशानियां भी देखने में आई। अब यहाँ पर कुछ मौजजात का जिक्र है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम ने मुशाहदा किया और अल्लाह ताला ने ये चीज करवाई। हजरत जाबिर रज़ी ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भूख की सख्ती देखी तो सब्र ना कर सके, अपनी बकरी का एक बच्चा जुबा किया और इनकी बीवी ने एक साथ तकरीबन 2.25 किलो जो जौ पीसा। फिर उन्होंने खुफिया तौर पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चंद सहाबा समेत दावत दी। मगर क्या हुआ, अब यहाँ पर बहुत ही इंटरेस्टिंग वाकया है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये किया कि सारे अहले खंदक के साथ जिनकी तादाद 1,000 थी चल पड़े और सबने, अब यहाँ पर क्या है कि उन्हों बिल्कुल एक छोटी बकरी उन्हों जिबा करे, डेढ़ क्या बताया जा रहा है यहाँ पर, 2.25 किलो, सिर्फ 2.25 किलो जो है जौ पीस कर आटा तैयार करके रेडी करे। अब यहाँ पर ये उम्मीद कर रहे कि सहाबा इकराम थोड़े से जो मेन मेन सहाबा इकराम है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस उन्हों आएंगे तो अच्छे से खा तो सकेंगे ना, बल्कि उन्हों इनवाइट करें। पर यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा आम ऐलान कर दिए और पूरे अहले खंदक को बुला लिए, कितने 1,000 सहाबा इकराम थे। पर हुआ ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है अल्लाह ताला ने उनके जरिए से मुआजजा करवाया कि सारे सहाबा इकराम शिकम सैर होकर खाए, फिर भी हांडी भरी हुई उबलती रही और आटे से रोटी पकती रही। पूरा खाने के बावजूद भी जो खाना जहाँ से शुरू करे थे वैसा ही रहा और उसके अंदर कमी नहीं आई। इसी तरह और एक एक जो वाकया है, नोमान बिन बशीर, पहले जो है जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु का था,
जाबिर बिन अब्दुल्ला। सेकंड जो वाकया है नोमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह अन्हु का है। इनकी जो बहन थी अपने वालिद और मामू के लिए हथेली भर खजूर लेकर आई, एक मुट्ठी भर जैसा होता ना खजूर, उन्होंने जो है लेकर आए। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कपड़े के ऊपर ऊपर बिखेर कर सारे अहले खंदक को दावत दे दी। सब खा खा कर चले गए, मगर खजूरें थी कि कपड़े के किनारे से बाहर गिरी जा रही थी। तो अब यहाँ पर क्या है कि ये दूसरा वाकया इस तरीके से पेश आया। तो इससे क्या समझ में आता है कि मौजजा अल्लाह की तरफ से होता है। अल्लाह ताला अपने नबियों के जरिए से नबियों की दिल की मजबूती को, या क्या बोलेंगे कि दिल के इत्मीनान को, और फिर सहाबा इकराम के जो ईमान जो लाने वाले हैं उनको दिल की मजबूती को अल्लाह ताला ऐसे वाकयात करवाते हैं, क्योंकि खंदक के जो हालात थे वो भी बिल्कुल नॉर्मल से बिल्कुल अलग थे। तो इसीलिए यहाँ पर अल्लाह ताला ऐसी मौजजात उनके सामने जाहिर करे ताकि उनके दिलों के ईमान जो है वो ज्यादा मजबूत हो जाए, और एक दिल को सुकून और तसल्ली और बशारत और खुशी भी उनको नसीब हो ऐसे वक्त में जहां पर भूख की शिद्दत है, जाड़े की जो है सख्ती है। तो वो टाइम पर अल्लाह ताला ऐसा दिलों को सुकून अता करते हैं। और इवन देखिए कि आज भी ऐसी चीजें होती हैं, ठीक है। और फिर हम अपनी निगाहों से, हम अपनी आंखों से जो है ऐसी चीजों का मुशाहिदा करते हैं जहां पर आपको महसूस होता है कि एकदम गैबी अंदाज से मदद आई, अलग ही बरकत आप महसूस करते, अलग ही सुकून महसूस करते, सकीनत महसूस करते। ये क्या होता है? अल्लाह की तरफ से होता है। पर क्या है कि हमको अपने एफर्ट्स लगाना पड़ता है, हमको भी अपनी तरफ से जो है चीजें देना पड़ता है। तो ये अल्लाह ताला फिर क्या है, इस तरीके के वाकयात पेश करके अल्लाह ताला दिलों को सुकून अता करते हैं। और दूसरा कि अल्लाह ताला को कोई भी क्या बोलेंगे कि चीजों की जरूरत नहीं। अल्लाह ताला कोई बगैर नथिंग से जो है अल्लाह ताला कोई चीज बना सकते हैं, ठीक है। कोई चीज नहीं है तो उससे भी बना सकते हैं, किसी चीज में अल्लाह ताला बरकत भी दे सकते हैं, ठीक है। तो ये अल्लाह ताला के हाथ में है। हम हमारा काम क्या है कि जाहिरी को ना देखें। जैसा चंद मुट्ठी, एक मुट्ठी खजूर है, जाहिरी को नहीं देखने का है हमको, हमको दुआ करने का है, हमको बस अल्लाह से उम्मीद रखना है कि अल्लाह ताला बस इसी में तो बरकत दे दे, इसी में तो अल्लाह ताला मदद कर दे, इसी में से अल्लाह ताला तो आसानी पैदा कर दे। अल्लाह ताला की जात है जो करने वाली है। तो ये यकीन से अगर हम करेंगे तो फिर हम देखेंगे अपनी जिंदगियों में कि ऐसी ऐसी जगहों से अल्लाह ताला मदद करते हैं कि जहां से आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। खंदक की खुदाई के दौरान में हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु और उनके साथियों के हिस्से में एक सख्त चट्टान नुमा जमीन आ गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उतर कर कुदाल मारी और वो भूरा भूरा रेत में जो है बदल गई। इसी तरह और एक एक वाकया हुआ, ये तीसरा वाकया, आप चौथा वाकया और एक एक देखे कि जाबे हजरत बरा रज़ी अल्लाह अन्हु के साथियों का एक चट्टान से सामना हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उतर कर बिस्मिल्लाह कहा और कुदाल से एक जर्ब लगाई तो एक टुकड़ा कट गया। पहले उसमें क्या था, बिल्कुल वो चट्टान भूरा भूरा हो गई थी। अब सेकंड उसमें क्या है कि सिर्फ एक एक जर्ब से एक जो है टुकड़ा कटा और उससे रोशनी निकली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहु अकबर, मुझे शाम की कुंजियां दी गई हैं और इस वक्त मैं उसके सुर्ख महल देख रहा हूँ। यानी कि अल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक फ्लैश नजर आया और उसमें शाम की कुंजियां आपको दी गई, यानी कि शाम आपको अल्लाह ताला अता करेंगे, फतह की खुशखबरी दे दी अल्लाह ताला बीच। जबकि ये कई साल के बाद पेश होगा, पर अभी अल्लाह ताला ने खुशखबरी, पेशन गोई अल्लाह ताला ने आपके जरिए से बता दी। फिर उसके बाद आपने दूसरी जर्ब लगाई, फतेह फारिस की खुशखबरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाई गई। फिर अल्लाह ताला ने फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी जर्ब लगाई और फतेह यमन की खुशखबरी सुनाई और पूरी चट्टान कट गई। एक तो चट्टान पूरी कट गई और तीन बशारतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ पर मिली। अब यहाँ पर खंदक के आर पार इधर कुरैश और इनके जो पैरोकार थे वो 4,000 का लश्कर लेकर आए। इनके पास 300 घोड़े और 1,000 ऊंट थे और इनका सिपह सालार अबू सुफियान था। झंडा उस्मान बिन तलहा अब्दरी ने उठा रखा था। उन्होंने जर्फ और जगाबा के दरमियान रोमा के जो है मजतमा इसियाल में पड़ाव डाले, एक जगह का नाम है, तो वहां पर उन्होंने पड़ाव डाला। दूसरी तरफ गतफान और इनके पैरोकार अहले नजद 6,000 का लश्कर लेकर आए। तो अब 4,000 का कुरैश और 6,000 का जो है गतफान और बाकी के जो अहले नजद है लेकर आए, तो टोटल मिला के 10,000 का लश्कर हो गया।
अहद के दामन में वादिय नकमा के आखिरी सरे पर वो खैमा जन हो गए। मदीने के दीवारों तक ऐसा जबरदस्त लश्कर का पहुंच जाना बड़ी सख्त आजमाइश और खतरे का बास था। जैसा कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इसका नक्शा अल्लाह ताला कुरान के अंदर खींचते हैं। हमको गजवे खंदक के बारे में बहुत ज्यादा डिटेल सूरह अहजाब में हमको मिलेगी। तो यहाँ पर अल्लाह ताला नक्शा देखिए क्या खींच रहे, जब वो तुम्हारे ऊपर और तुम्हारे नीचे से आए और जब निगाहें कज कज हो गई, दिल हलक को आ गए और तुम लोग अल्लाह ताला के साथ तरह तरह के गुमान करने लगे, उस वक्त मोमिनों को आजमाया गया और उन्हें शिद्दत से झिंझोड़ दिया गया। क्या हुआ उनको? शिद्दत से झिंझोड़ दिया गया, लेकिन अल्लाह ताला ने इस मौके पर मोमिनों को साबित कदमी अता की। अब जो अल्लाह ताला यहाँ पर जिक्र कर रहे, दिल हलक को आ गए, ये तो नेचुरल चीज है, ठीक है, निगाहें कज हो गई, दिल हलक को आ गए, ये तो हर एक इंसान की फितरत है कि जब ऐसे कोई वाकयात होते हैं तो इवन मोमिन रहो, ईमान वाला रहो, हर कोई डरता है। जैसा अगर हम देखेंगे कि गारे सौर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु थे, जब अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु देखे दुश्मन को अपनी तरफ आते हुए, डरे ना, कोई भी रीजन रहो, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में डरे होंगे, जो भी है, पर एक इंसान की फितरत है, डर तो होता, अपने बारे में होता, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सोचकर हो सकता, फैमिली के बारे में सोचकर हो सकता, या फिर क्या है कि अरे भाई हम कैसा दिफा करेंगे, ठीक है, इस्लाम के दिफा की सोच में जो ये हालत हो सकती। और दूसरा इसका इशारा जो है, एक तो मुनाफिकीन की तरफ भी था, पर जो मोमिन थे अल्लाह ताला उनको कैसा करे, उनके साबित कदम अल्लाह ताला ने अता किया। जैसे कि इरशाद फरमाया, और जब अहले ईमान ने इन जत्थों को देखा तो कहने लगे, ये तो वही चीज है जिसका अल्लाह ताला और इसके रसूल ने हमसे वादा किया था, और अल्लाह और इसके रसूल ने सच फरमाया था, और इस हालत ने इनके जज्बे और ईमान व इताअत को कुछ और बढ़ा दिया। मजीद फिर उसके अंदर क्या है, अल्लाह ताला दिल को साबित कदमी अता करे और मजीद ईमान उनका बढ़ गया। अलबत्ता मुनाफिकीन जो बीमार दिलों का हाल ये हुआ था कि अल्लाह और इसके रसूल ने हमसे जो वादा किया था वो महज फरेब था। वो क्या बोलने लगे कि अल्लाह और रसूल का वादा झूठा था, फरेब था, धोखा था। बहरहाल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने का जो इंतजाम है, इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह अन्हु को उनको जो है मुनज़्ज़म मुकर्रर फरमाया, औरतों और बच्चों को घड़ियों में महफूज किया, फिर 3,000 का लश्कर लेकर निकल पड़े। यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो जंगजू सहाबा इकराम थे वो कितने थे? सिर्फ 3,000 का लश्कर था। जबले सलाह को पुश्त पर करके किले बंदी की शक्ल अख्तियार कर ली। सामने खंदक थी जो मुसलमानों और कुफार के दरमियान हायल थी। इधर मुशरिकीन ने करार याबी के बाद तैयार होकर, यानी कि जरा थोड़ा सेटल डाउन हुए, उसके बाद जो है मदीने की तरफ पेशकदमी की। जब मुसलमानों के करीब पहुंचे तो क्या देखते हैं कि एक चौड़ी सी खंदक है इनके और मुसलमानों के दरमियान हायल है। ये देखकर वो भोजकारा हो गए। अब यहाँ पर देखिए कि उन्नो ये बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, एकदम अनएक्सपेक्टेड। उनको तो बड़े जो है जोश के साथ और 10,000 का लश्कर, इतने सारे कैमल्स और उनके साथ जो है नाचने वाली और सब, तो उन्होंने तो बड़े खुश खुश आए थे, खूब खाना पीने का सामान ले लेके, और बोले कि अब क्या 10,000 का लश्कर यूं में सेकेंडो में जो है मदीने पर चढ़ाई करेगा और उनके ईंट की ईंट जो है बजा देगा, और पूरे का पूरा जो है मुसलमानों को वो खत्म करने के इरादे से आए थे। पर हुआ क्या, सडन देखे कि वहां पर तो उनके और मुसलमानों के दरमियान बड़ा चौड़ा सा जो है खंदक है, वो इतना चौड़ा है कि ना उबूर करके जा सकते, ना घोड़ा उसके ऊपर से छलांग लगा सकता, ना उसको जो है नीचे से जो है गुजर के जा सकते, और अगर कोशिश भी करे तो सहाबा इकराम डेफिनेटली वहां पर मौजूद थे तीर उनके ऊपर बरसाने के तौर पर, तो उनके लिए एकदम बहुत ज्यादा अनएक्सपेक्टेड शॉकिंग ये चीज थी। अबू सुफिया ने बेसाख्ता कहा, ये ऐसी चाल है जो कि अरब नहीं जानते हैं, यानी कि ये लोग ऐसी चीज अरब में क्या बोलेंगे कि आम नहीं थी। अब उन्होंने खंदक के गिर्द गैज़ व गजब के साथ चक्कर काटना शुरू किया। उन्हें किसी ऐसे क्या है नुक्ते की तलाश थी जहां से खंदक पार कर सके, लेकिन मुसलमान इन पर तीर बरसाकर उन्हें खंदक के करीब आने नहीं दे रहे थे, ताकि वो इसमें ना कूद सके और ना मिट्टी डालकर रास्ता ही बना सके। मजबूरन मुशरिकीन को मदीने का मुहासरा करना पड़ा, यानी कि अतराफ से वो बस घेर कर बैठ गए, हालांकि वो इसके लिए तैयार होकर नहीं आए थे।
क्योंकि चलते वक्त ये मंसूबा इनके ख्वाब व ख्याल में भी ना था, लेकिन बहरहाल अब वो रोजाना दिन में निकलते खंदक उबूर करने की कोशिश करते थे, जबकि मुसलमान पूरे रास्ते पर इनके सामने मौजूद होते और तीरों और पत्थरों से इनका इस्तकबाल करते थे। मुश्रिकीन ने कई बार बड़ी जबरदस्त कोशिश की और पूरा पूरा दिन इसी में सर्फ किया, लेकिन मुसलमान भी दिफा में डटे रहे, यहाँ तक कि इनकी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई कई नमाजें कजा हो गईं और सूरज डूबने के करीब या डूबने के बाद ही उन्हें नमाज अदा करने का मौका मिल सका। यानी कि कंटिन्यूअसली उनको दिफा करना रहता था, कंटिन्यूअसली उनको जो है देखते रहना पड़ता था कि कहाँ से मुश्रिकीन जो है घुस के आ रहे, कहाँ से एक आध बंदा भी जो है उनका आ ना जाए, तो वो अलर्ट रहकर पूरी खंदक के अतराफ फैले हुए थे सहाबा इकराम। ऐसा नहीं ना कि एक जगह जो है जमा थे, बिल्कुल 1 मीटर की जगह है, ऐसा नहीं था, पूरे 1 मील लंबी खंदक है, तो उसमें पूरे सहाबा इकराम जो है क्या है पूरे फैले हुए हैं और हर तरफ हर कोई अलर्ट है और हर कोई दिफा कर रहा, तो उसमें अपनी जगह से हिल नहीं सकते थे। और उसमें क्या होता था कि नमाजें जो है कई कई कजा हो गई। अब ये पॉइंट यहाँ पर नोट करने की जरूरत है कि बताया जा रहा है कि नमाजें कजा हुई, जबकि हम क्या है अक्सर अशार में या बिल्कुल जो गुलू किया जाता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इवन सहाबा इकराम के हक में के बस सहाबा इकराम ने इशारा किया चांद को सूरज को पलट आने का, तो सूरज वापस पलट आ गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नहीं करे इशारा ऐसा कि सूरज जो है वापस पलट आया, दिन का टाइम फिर वापस हो गया और फिर आपने नमाजें अदा कर ली। तो यानी कि आप सल्लल्लाहु सहाबा इकराम की तरफ ऐसी बातें जो है क्या है मंसूब की जाती हैं। तो बहरहाल कई कई नमाजें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कजा हुई। अब देखिए कि ये एक तरीका भी था अपने यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से पूरी उम्मत को ता कयामत तक ये बात का जो है सबक देना कि बाज वक्त ऐसे हालात हो सकते हैं तो उसमें कजा का भी एक ऑप्शन होता है और उसके बाद कजा नमाज पढ़ लेना होता है। उस वक्त तक नमाजें खौफ मशरू नहीं हुई थी, यानी कि अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला नमाज खौफ का हुक्म सही तरीके से यानी कि पूरा अंदाज में नहीं बताया गया था। एक रोज मुशरिकीन के शह सवारों की एक जमात ने, जिनमें उमरो बिन अब्देवद, इकरमा बिन अबू जहल, जिरार बिन खत्ताब वगैरह थे, एक तंग मुकाम से खंदक पार कर ली और उनके घोड़े खंदक और सलाह के दरमियान चक्कर काटने लगे। इधर हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु चंद मुसलमानों के हमरा निकले और जिस मुकाम से उन्होंने खंदक पार की थी उसे कब्जे में लेकर इनकी वापसी का रास्ता बंद कर दिया। इस पर अमरो बिन अब्देवद ने मुबारजत के लिए ललकारा, यानी कि 1-to-1 जो रहता आमना सामना मुकाबला, तो उसके लिए ललकारा। वो बड़ा जरी और शफाक था। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने कुछ कह कर उसे भड़का दिया और वो घोड़े से उतर आया। फिर दोनों ने एक दूसरे पर बढ़ बढ़ कर वार किए। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने इसका काम तमाम कर दिया और बाकी मुशरिकीन भाग निकले। वो इस कदर मरऊब थे, इस कदर हैबत में थे कि इकरमा बिन अबू जहल ने भागते हुए अपना नेजा छोड़ दिया और नौफल बिन अब्दुल्ला खंदक में जा गिरा जिसे मुसलमानों ने तह तह कर दिया, यानी कि उसको जो है खत्म कर दिया। इस जंग में फरीकैन के सिर्फ चंद अफराद मारे गए, यानी 10 मुशरिकीन और 6 मुसलमान। एक तीर हजरत साद बिन माज रज़ी अल्लाह अन्हु को लगा जिससे इनकी बाजू की बड़ी रग कट गई। आप देखिए कि साद बिन माज रज़ी अल्लाह अन्हु कौन है, औस के सरदार है, राइट। तो अब यहाँ पर ये जो सहाबी है इनका बहुत ही मेन, बहुत ही क्रिटिकल रोल था, बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था अब तक के सफर में, पर यहाँ पर अब उन्होंने जख्मी हो जाते हैं। किसमें? जंगे खंदक में, और उनकी बाजू की बड़ी रग कट गई। उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की कि अगर कुरैश की जंग कुछ बाकी रह गई हो तो इसके लिए उन्हें जिंदा रखे, यानी कि आगे फ्यूचर में अगर कुरैश से अभी लड़ना बाकी है, अभी आगे कुछ जंग होने वाले हैं, तो फिर उनको बाकी रखे, वरना इसी जख्म को उनकी मौत का सबब बना दे। अलबत्ता अपनी दुआ में ये भी कहा था मुझे मौत ना दे यहाँ तक कि बनु कुरैज़ा से मेरी आंखें ठंडी हो जाए। यानी कि बनु कुरैज़ा से क्या मतलब है, तो वो हम आगे देखेंगे कि क्या वजह थी बनु कुरैज़ा के लिए उन्होंने ये दुआ की कि अल्लाह ताला उनके बारे में कोई ना कोई सेटलमेंट मैं करूं और अपनी आंखों को जो है सुकून मेरे को मिले। बनु कुरैज़ा की गद्दारी और गजवे पर इसका असर,
बनू कुरैज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अहद में बंधे हुए थे। अब जिस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मीसाक़े मदीना जो आने के बाद कर रहे थे, तमाम तीनों यहूदियों कबाइल से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहद किया था। बनू क़ुरैनुख़ा ने तोड़ दिया, बनू नज़ीर ने तोड़ दिया, अब आखिरी बनू कुरैज़ा बचे थे। अब ये लोग तो अब तक जो है अहद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बंधे हुए थे, लेकिन इस गजवे के दौरान जो बनू नज़ीर थे, ठीक है, जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहद के बाद निकाल फेंक के थे, तो उसका सरदार हुई बिन अख्तब, ठीक है, हुई बिन अख्तब, ये क्या है, सफिया रज़ी अल्लाह अन्हु के जो है ना वालिद है, जो आगे हम देखेंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीवी है अज़वाज मुतहररात में से जो है। तो बहरहाल हुई बिन अख्तब जो था, जो बहुत ही जो है बदतरीन किस्म का इस्लाम का और मुसलमानों का और दीन का दुश्मन था, अल्लाह और रसूल का दुश्मन था, ये बनू नजीर का सरदार था, उसने आकर खुरैजा के सरदार काब बिन असद के पास जो है बड़े जो है ढंग से अहद छिकने पर आमादा किया। बहुत अलग अलग तरीकों से अपना कर, अलग अलग अंदाज में जो है उसने इख्तियार किया, और कैसा भी फाइनली, पहले तो काब बिन असद तैयार नहीं था, पर उसने बार बार कोशिश कर कर करके बहरहाल उसको तैयार कर दिया। चुनाचे हदरे पेश पस व पेश के बाद काब ने अहद तोड़ दिया और कुरैश और मुशरिकीन के साथ हो गया। अब यहाँ पर क्या है कि उस वो अहद तोड़ने पर आमादा हो गया और मुशरिकीन से मिल गया, कुरैश से वो मिल गया। बनू कुरैज़ा मदीने के जुनूब में थे, जबकि मुसलमानों का मोर्चा शुमाल में था, लिहाजा बनू कुरैज़ा और मुसलमान औरतों और बच्चों के दरमियान कोई रुकावट ना थी और उन्हें सख्त खतरा था। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप देखिए कि जंग के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, पर पूरी खबर रख रहे हैं अपने अतराफ की, कैसा अलर्ट रह रहे हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आपको खबर ये मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमा बिन असलम को 200 और जैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु को 300 आदमी देकर औरतों और बच्चों की हिफाजत के लिए भेजा। तो अब यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो ग्रुप्स बनाए, एक तो मुसलमा बिन असलम उनके साथ 200 सहाबा इकराम, और जैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु उनके पास 300 सहाबा इकराम। तो अब 3,000 का टोटल लश्कर था, अब उसमें से 500 यहाँ पर देखिए माइनस हो गए, पर औरतों और बच्चों की हिफाजत भी जरूरी थी, और दो चार लोगों को तो नहीं भेज सकते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर ये दो टीम्स को आपने रवाना किया। तीसरी और एक एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टीम बनाई, जिसमें साद बिन उबादा रज़ी अल्लाह अन्हु को मजीद चंद अंसारी सहाबा इकराम के साथ उसकी खबर की तहकीक के लिए रवाना कर दिए। ये लोग गए तो यहूद को इंतहाई खबासत पर आमादा पाया, उन्होंने अलानिया गालियां बकी, दुश्मनी की बातें की और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इहानत की, कहने लगे अल्लाह का रसूल कौन, हमारे और मोहम्मद के दरमियान तो कोई अहद व पैमान नहीं है। ये सुनकर वो लोग वापस आ गए और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सिर्फ इतना कहा, अजल वकारा, यानी कि ये वो दो कबीले थे जो रजी के टाइम पर बदअहदी करे थे, तो उनका इशारा ये था कि यहूद भी बदअहदी पर आमादा हो गए हैं। लोगों को सूरत हाल समझ में आ गई और इन पर सख्त खौफ तारी हो गया, जैसा कि रसूल जैसा कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जब निगाहें कज हो गई और दिल हलक को आ गए और तुम लोग अल्लाह ताला के साथ तरह तरह के गुमान करने लगे, उस वक्त मोमिनों को आजमाया गया और उन्हें शिद्दत से झिंझोड़ दिया गया। इसी मौके पर निफाक ने भी सर निकाला, चुनाचे बाज मुनाफिकी ने कहा, मोहम्मद तो हमसे वादे करते थे कि हम कैसर व किसरा के खजाने खाएंगे, और यहाँ ये हालत है कि खजाए हाजत के लिए निकलने में भी जान की खबर नहीं। बाज मुनाफिकी ने कहा, हमसे अल्लाह और इसके रसूल ने जो वादा किया था वो धोखा और फरेब के सिवा कुछ नहीं था। एक और गिरोह ने कहा, ए अहले यसरिब, तुम्हारे लिए ठहरने की कोई गुंजाइश नहीं है, लिहाजा वापस चलो, यानी कि कुछ लोग जो है वापस चले गए। अब 3,000 का लश्कर और उसमें भी ऐसे ऐसे अलग अलग जो है ग्रुप्स अपना सर निकाल रहे थे, और एक फरीक ने भागना चाहा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत लेने के लिए ये हिला किया, हमारे घर खाली पड़े हैं, इनका कोई निगरान नहीं है, हालांकि वो खाली ना थे। बहरहाल जब बनू खुरैजा की गद्दारी की खबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रंज व खलक हुआ।
आपने अपना चेहरा और सर कपड़े से ढांक लिया और देर तक चित लेटे रहे। फिर अल्लाह अकबर कहते हुए उठे और मुसलमानों को फतह व नसरत की खुशखबरी दी। यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही की कैफियत तारी हुई। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे तो वही के जरिए से अल्लाह ताला ने आपको बता दिया कि मुसलमानों की ही जीत होगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाहा कि गतफान के सरदार उएना बिन हसन के पास पैगाम भेजकर मदीने की एक तिहाई फल पर मुसालहत कर ले। अब यहाँ पर देखें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फतह की खुशखबरी मिली, तो अब आप अल्लाह ताला की मदद के इंतजार में बैठे हुए नहीं रहे। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है हमारे लिए भी। कुरान के अंदर मुसलमानों की मदद और फतह की खुशखबरियां हमारे लिए भी अल्लाह ताला ने दे दी ऑलरेडी। पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ ना कुछ क्या है, अमल करते थे ना, कुछ ना कुछ जो है कोशिश करते थे, कोई ना कोई तरीका इख्तियार करते थे, कोई ना कोई जो है सल्यूशन निकालते थे। ये नहीं कि हाथ में हाथ बैठकर जो है इंतजार कर रहे कि अल्लाह ताला की तरफ से कोई मदद आएगी, फरिश्ते नाजिल होंगे और इस तरीके से गैबी मदद के इंतजार में नहीं रहते थे। अब यहाँ पर आपने कुछ ना कुछ जो है सोचा, क्या करे, आपने ये आइडिया किया कि जो बनू गतफान 6,000 का जो लश्कर लेकर आए थे ना, तो उनको क्या करेंगे, ये बोलेंगे कि तुम जो है वापस चले जाओ। अब 4,000 बच जाते, राइट, कुरैश, तो 6,000 का लश्कर वापस चले जा सकता, क्या करेंगे, उनको ये बोले कि हम एक तिहाई, 1/3 जो है मदीने का फल तुमको दे देंगे और बनू गतफान को लेकर वो जो है वापस चले जाए। लेकिन अब ये सहाबा इकराम इसके ऊपर तैयार नहीं हुए। अंसारी जो सहाबा इकराम थे उनको जो है बुलाया गया। तैयार नहीं हुए का क्या मतलब है, तैयार हुए तो नहीं, अल्लाह के रसूल ऐसा नहीं करेंगे, ऐसा नहीं, बल्कि जो है उनको बुलाए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे मशवरा करे। जो साद बिन माज एक थे और दूसरा जो है साद बिन उबादा, तो उनको जो है आपने बुलाया और पूछा कि इस तरीके का अगर हम करेंगे तो वो लोग क्या है दूर हो जाएंगे, तो हमारी एटलीस्ट जो है मदद होंगी। तो वो साहबा पूछे कि अल्लाह के रसूल हुक्म है तो हम अपना जान माल हर चीज देने तैयार है, पर अगर ये जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे मशवरा करें तो हम इसके लिए तैयार नहीं है, क्योंकि हम लड़ेंगे कहीं को उनको अपना जो है माल देना। तो जब हम लोग और ये लोग, और कहा कि जब हम लोग और ये लोग दोनों शिर्क पर थे, तब तो ये लोग एक दाने के की भी तमा नहीं कर सकते थे, तो भला अब जबकि अल्लाह ताला ने हमें इस्लाम से नवाजा है और आपके जरिए से इज्जत बख्शी है, हम उन्हें अपना माल दे देंगे, वल्ला हम उन्हें सिर्फ तलवारें देंगे। यानी कि हम लड़ेंगे अल्लाह के रसूल, इस तरीके से उनसे जो है कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों की राय को दुरुस्त करार दिया। अहजाब में फूट और गजवे का खात्मा। अब यहाँ पर देखिए कि कैसा अल्लाह ताला ने मदद की। जैसा हम देखे कि हमराउल असद में माबद बिन अबी माबद का एक जो है जबरदस्त रोल रहा, अब यहाँ पर एक और एक जो है सहाबी अल्लाह ताला भेजते हैं और उनके जरिए से अल्लाह ताला जबरदस्त जो है एक सोल्यूशन निकालते हैं। अब यहाँ पर देखिए कि अल्लाह ताला के काम भी निराले हैं। अभी हालात इसी संगीन मरहले से गुजर रहे थे कि नोए बिन मसूद अजई खिदमत नबवी में हाजिर हुए, और इनका ताल्लुक कबीले गतफान से था और वो कुरैश और यहूद के दोस्त थे। किसके दोस्त थे, कुरैश और यहूदियों के दोस्त थे। उन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैं मुसलमान हो गया हूँ। अब यहाँ पर देखिए कि वो निकल के आए लड़ने के लिए, तैयार है, उनका पूरे जो है कबीला वहां पर मौजूद है, पर ये जो है एहसास अल्लाह ताला उनके दिल में ईमान गजवे के दौरान डालते हैं। गजवे खंदक के दौरान उनके दिल में अल्लाह ताला ईमान डालते हैं कि मैं क्यों लड़ूं, क्या वजह है, कई को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैं मुकाबला कर लूं, उन्हों क्या बिगाड़ है मेरा, उन्हों क्या बोल रहे हैं, उनकी दावत क्या है। जब अल्लाह ताला उनका दिल खोलते हैं और वो ईमान ला लेते हैं। अब यहाँ पर जैसे ईमान लाए तो आहिस्ता से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर होते हैं और कहते हैं कि अल्लाह के रसूल, मैं ईमान कबूल कर लिया, मैं मुसलमान हो गया हूँ, मेरी कौम को मेरे इस्लाम का इल्म नहीं है, लिहाजा आप मुझे कोई हुक्म फरमाए। यानी कि अगर आप मेरे से कोई काम लेना चाह रहे तो आहिस्ता जो है पसे पर्दा मैं जो है आपकी मदद कर सकता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, तुम फकत एक आदमी हो, इसलिए कर ही क्या सकते हो, अलबत्ता जिस कदर मुमकिन हो इनमें फूट डालो, क्योंकि जंग तो चालबाजी का नाम है। इस पर हजरत नोएम रज़ी अल्लाह अन्हु जबरदस्त जो है टैक्टिक को अपनाते हैं, बनु खुरैजा के वहां पहुंचे। उन्होंने अब देखे कि किसके पास पहुंचे, जो यहूदी कबीला है जो गद्दारी करने के लिए आमादा हो गया था, गद्दारी कर रहा था, तो उसके पास पहुंचे। उन्होंने देखा तो एजाज व इकराम किया, अरे बहुत बड़े जो है सरदार है, तो उन्होंने भी जो है बहुत इज्जत से उनको बुलाए। हजरत नोएम रज़ी अल्लाह अन्हु जो इस्लाम ला लिए थे पर अभी उन किसी को मालूम नहीं है, राइट, तो उन्होंने कहा, आप लोग जानते हैं
कि मुझे आप लोगों से मोहब्बत और खुसूसी ताल्लुक खातिर है। अब मैं आप लोगों को एक बात बता रहा हूँ, क्या आप उसे मेरी तरफ से छुपाए रखेंगे? उन्होंने कहा, जी हाँ हजरत नोएम रजा ताला ने कहा, बनु खैनखा और बनु नजीर पर जो गुजर चुकी है, यानी कि जो दो यहूदी कबाइल थे उनका जिक्र करें जो प्रीवियसली निकाले गए थे, कि उनके ऊपर जो गुजर चुकी है उसे आप बहुत अच्छे से जानते हैं। अब आप लोगों ने कुरैश और गतफान का साथ दिया है, मगर इनका मामला आप जैसा नहीं है। ये इलाका आपका अपना इलाका है, यहाँ आपके बाल बच्चे हैं, औरतें हैं, माल व दौलत है। आप लोग यहाँ से कहीं और नहीं जा सकते, जबकि उनका इलाका, माल और दौलत, औरतें और बाल बच्चे दूर दराज हैं। उन्हें मौका मिला तो कोई कदम उठाएंगे, वरना अपने इलाके की राह लेंगे और आपको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रहम व करम पर छोड़ देंगे, और वो जिस तरह चाहेंगे आपसे इंतकाम लेंगे, यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर बाद में आपसे बदला लेंगे। ये सुनकर वो चौंक पड़े, बोले, अब क्या किया जा सकता है? हजरत नोएम रज़ा ताला ने कहा, जब तक वो अपने आदमी पर यरगमाल के तौर पर ना दे, इनके साथ जंग में शरीक ना होना, यानी कि आप क्या करेंगे, यरगमाल के तौर पे, हॉस्टेज के तौर पे आप जो है कुरैश से कुछ लोग, कुछ आदमी मांगो जो श्योरिटी के तौर पर आपके पास रहे। उन्होंने कहा, आपने बहुत दुरुस्त राय दी है। इसके बाद हजरत नोएम रज़ा ताला ने खुरैश का रुख किया, इनके सरदारों के साथ मुलाकात करते हुए कहा, आप लोग जानते हैं कि मुझे आपसे मोहब्बत और खैर ख्वाही है। उन्होंने कहा, जी हाँ हमको ये मालूम है। हजरत नोएम ने कहा, तो मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, उसे मेरी जानिब से छुपाए रखे। उन्होंने कहा, हम ऐसा ही करेंगे। हजरत नोएम रज़ा ताला ने कहा, बात यह है कि यहूद ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो अहद शिकनी की है, इस पर वो नादिम है, उस पर वो क्या है, अपने गलती का उनको एहसास हो गया, उन्हें डर है कि आप लोग उन्हें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रहम व करम पर छोड़कर वापस चले जाएंगे, लिहाजा उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुरासलत की है कि आप लोगों से कुछ यरगमाल लेकर इनके हवाले कर दे, फिर आप लोगों के खिलाफ इनसे अपना मामला इस्तेवार कर ले, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर राजी हो गए हैं, लिहाजा आप लोग चौकन्ना रहें। अगर वो आपसे यरगमाल तलब करें तो हरगिज भी नहीं देना। क्योंकि क्या करने वाले यहूद, आपके पास से यरगमाल लेकर आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी क्या बोलेंगे, सच्चाई को साबित करने के लिए एश्योरिटी के तौर पर आपके लोग उनको हवाले करने वाले हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो लिहाजा बी अलर्ट, आप उनको जो है यरगमाल नहीं देना। वहां से क्या बोले बनु खुरैज़ा को, क्या बोले, इनसे यरगमाल मंगो, और इनके पास ऐसी सिचुएशन पैदा कर रहे कि यरगमाल तुम नहीं देना, बोल के उनको बता के जो है निकलिए। इसके बाद गतफान के पास भी जाकर यही बात दोहराई, इनके कान भी खड़े हो गए। इस बाहिकमत तदबीर से दिलों में शुबहात पैदा हो गए, फूट पड़ गई। चुनाचे अबू सुफिया ने बनो खुरैजा के पास एक वफद भेजा कि कल जंग की जाए। बनो खुरैजा ने कहा, एक तो कल हफ्ते का दिन है और हम पर जो अजाब आया है इस रोज शरीयत के हुक्म से तजावज करने के सबब आया है, यानी कि जो हफ्ते का दिन जिक्र जो कुरान के अंदर हम पढ़ते हैं ना, सबत का, यौम सबत का जो दिन पढ़ते हैं, कि हफ्ते में उनको क्या हुक्म है कि सिर्फ इबादत करने का हुक्म है। तो जो जैसा फिशिंग करे थे तो उनके चेहरों को बंदर और सुअर में तब्दील जो कर दिया था, उसका यहाँ पर जो है जिक्र हो रहा है कि हफ्ते का दिन क्या है, हमारे लिए इबादत का दिन है और हम इसमें जंग नहीं कर सकते। दूसरे, अब आप जब तक हमें कुछ यरगमाल ना दे, हम आपके साथ जंग में शरीक ना करेंगे, ताकि ऐसा ना हो कि आप हमें छोड़कर अपने अपने इलाकों की राह लें। इस पर कुरैश और गतफान ने कहा, वल्लाह नोएम ने सच कहा था, और कुरैश ने यहूद को कहलवा भेजा, हम आपको कोई यरगमाल नहीं देंगे, आप लोग जंग के लिए कल निकल पड़े। इस पर यहूद ने कहा, वल्लाह नोएम ने सच कहा। इस तरह फरीकैन के हौसले टूट गए और इनमें फूट पड़ गई। इस दौरान मुसलमान ये दुआ कर रहे थे,
اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا، اے اللہ ہماری پردہ پوشی فرمائیے اور ہمیں خطرات سے معمون کر دے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب العز وجل سے یہ دعا فرمائی، اللهم منزل الكتاب سري الحساب، اللهم اهزمهم، اللهم اهزم الاحزاب، اللهم اهزمهم وزلزلهم. اے اللہ، اے کتاب قرآن اتارنے والے، اے جلد حساب لینے والے، انہیں شکست دے دے اور جھنجھوڑ کر رکھ دے. اب دیکھیں کہ یہ دعا سنت سے ثابت ہے، ایسے حالات میں ہم کو یہ دعا کثرت سے پڑھنا ہے. اللہ نے دعا قبول کی اور مشرکین پر تند ہواؤں اور فرشتوں کا لشکر بھیج دیا، یعنی کہ سخت ہوا اور فرشتوں کا لشکر بھیج دیا جس نے ان کو ہلا ڈالا، ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا، ان کی ہانڈیاں الٹ گئی، ان کے خیمے اکھیڑ دیے گئے، اور کڑکڑاتی سردی نے الگ مار ماری، اور ان کی کوئی چیز اپنی جگہ نہ رہ سکی، چنانچہ انہوں نے کوچ کی تیاری شروع کر دی. اب یہاں پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے سخت ہوا ان کے اوپر چلی اور انہوں کوچ کرنے پر، وہاں سے بھاگنے پر مجبور ہو گئے. ادھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ جو رازدار رسول ہے ان کو خبر لانے کے لیے بھجوایا. وہ کفار کے محاذ کے اندر تک گئے اور واپس آئے، انہیں قطعاً سردی نہ لگی بلکہ انہیں ایسا محسوس ہوا جیسا گرم پانی کے حمام میں ہے. انہوں نے واپس آ کر دشمن یا قوم کی واپسی کی اطلاع دی اور سو گئے. صبح ہوئی تو مسلمانوں نے دیکھا کہ کفار کی طرف کا میدان جنگ صاف ہے. اللہ نے کفار کو کسی خیر کے بغیر غیظ و غضب سمیت واپس کر دیا تھا، اور ان سے جنگ کے لیے تنہا ہی کافی ہوا تھا، اور اللہ قوی اور عزیز ہے. تو اب یہاں پر دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کوئی جو کفار مشرکی نکل کر آئے تھے، 10,000 کا جو لشکر نکل کر آیا تھا، خالی ہاتھ واپس لوٹ گیا، اور وہ بھی بھاگنے پر مجبور ہو گئے. اور پھر دوسرا جو ہے اللہ تعالیٰ اکیلا ان سے نمٹنے کے لیے کافی ہو گیا، یعنی کہ کوئی جنگ ایکچولی میں نہیں ہوئی. اس غزوے کی ابتدا شوال 5 ہجری میں اور انتہا 1 مہینے بعد ذی قعدہ میں ہوئی. یہ مدینے پر ضرب لگانے اور اسلام اور مسلمانوں کا خاتمہ کرنے کے لیے دشمنان اسلام کی سب سے بڑی کوشش تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں نامراد کیا، ان کی سازش ناکام بنا دی، اور ان طاقتور کے مجموعے کو اللہ تعالی طور مجموعی طور پر ناکام ہونے کے معنی یہ تھے کہ اب چھوٹے چھوٹے متفرق گروہ مدینے کا رخ کرنے کی ہمت بدرجہ اولا نہیں کر سکتے. یعنی کہ 10,000 کا اتنا بڑا لشکر تھا، اور اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے یوں پر جو ہے نامراد اور شکست میں تبدیل اللہ تعالیٰ کر دیے. اب کوئی چھوٹے چھوٹے لشکر مدینے کی طرف رخ کرنے کی ہمت نہیں کر سکتے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی خبر دیتے ہوئے فرمایا، الان اب جو ہے کیا ہوں گا، اب ہم ان پر چڑھائی کریں گے اور وہ ہم پر چڑھائی نہیں کریں گے. اب ہمارا لشکر ان کی طرف جائے گا. تو یہ تھا غزوہ خندق. اور یہاں پر جو بنو خریزہ جو غداری کرے، تو ڈیفینیٹلی اب ان کا بھی جو ہے کوئی نہ کوئی معاملہ ہونا ضروری تھا. تو اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا یہاں سے فارغ ہوئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف رخ کرے. غزوہ بنو خریزہ ذی قعدہ 5 ہجری میں، امیڈیٹلی جیسا جو ہے ذی قعدہ میں ختم ہوا خندق، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے خندق سے واپس آنے کے بعد ابھی ہتھیار اور کپڑے اتار کر ام سلمہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں غسل کر کے فارغ ہی ہوئے تھے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور بنو خریزہ کی طرف نکلنے کا حکم دیتے ہوئے فرمایا. اب یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم آ گیا کہ کیا ہے، آپ سیٹل ڈاؤن نہیں ہونا ہے. 1 مہینے کا غزوہ تھا، غزوہ خندق جو ہے 1 مہینے کا تھا. سوچے صحابہ اکرام کتنے زیادہ، اب جا کے جو اللہ بسم اللہ بول کے کیا بولیں گے، ریلیکس ہوئے تو فوری حکم آ گیا اللہ کی طرف سے کیا کہ غزوہ کیا کرنا ہے، بنو خریزہ کی طرف نکلنے کا حکم دیتے ہوئے جو ہے فرمایا کہ بنو خریزہ کی طرف نکلنے کا حکم دیتے ہوئے فرمایا، میں آگے آگے جا رہا ہوں، ان کے خلوں میں زلزلہ برپا کروں گا اور ان کے دلوں میں رعب ڈال دوں گا. اور یہ کہہ کر فرشتوں کے جلوں میں روانہ ہو گئے. کون؟ جبرائیل علیہ السلام. ادھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں میں منادی
शादी कराई, यानी कि ऐलान करवाया, जो शख्स समा व इताअत पर कायम है वो असर की नमाज बनू खुरैजा ही में पढ़े। क्या करना है, सुने मेरी बात तो फौरी निकलो और असर की नमाज जब तक नहीं पढ़ना जब तक बनू, यानी कि असर की नमाज क्या है, बनू खुरैजा में पढ़ना है। इसके बाद मदीने का इंतजाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्ने उम्मे मक्तूम को सौंप कर हजरत अली रजी तआला को जंग का फरेरा यानी कि झंडा देकर एक जमात के साथ आगे रवाना फरमा दिया। फौरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जो है ग्रुप को आगे अली रजी तआला के जो है क्या बोले लीडरशिप में आगे भेज दिए। बनू खुरैजा ने उन्हें देखा तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गालियों की बौछार कर दी और क्या है कि मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। इधर ऐलान सुनकर मुसलमान भी झटपट तैयार हुए और निकल पड़े। अब अली रज़ी तआला अन्हु पहले पहुंच गए, पर बात के दूसरे मुसलमान जैसा जैसा मालूम हुआ तो फौरी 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 निकलना शुरू करे। बाज लोग अभी रास्ते ही में थे कि असर का वक्त हो गया, चुनाचे कुछ लोगों ने वही नमाज पढ़ ली और कुछ लोगों ने बनू खुरैजा पहुंचने तक मौखर किया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुहाजिरीन और अंसार के जलों में निकले और बनू खुरैजा के अना नामी एक कुएं पर पड़ाव डाला। अल्लाह ताला ने बनू खुरैजा के दिलों में रौब डाल दिया और अपनी घड़ियों में खिलाबंद हो गए। वो क्या करे, अपने आप को जो है खिलाबंद कर लिए और लड़ाई की जुरात उनसे नहीं हुई। मुसलमानों ने सख्ती से मुहासरा जारी रखा। यहूद ने जब देखा कि मुहासरा तूल पकड़ रहा है, बहुत लंबा चल रहा है, तो चाहा कि अपने बाज मुसलमान हलीफों से मशवरा करें। चुनाचे उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि वो अबू लुबाबा को भेज दे ताकि इनसे मशवरा कर लिया जाए। आप सल्लल्लाहु अब देखिए कि जंग में है, ठीक है, मुकाबला हो रहा और उन्होंने रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि उनके हलीफ अबू लुबाबा को भेजें, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके ऊपर तैयार हो गए और अबू लुबाबा को भेज दिए। उन्हें देखकर मर्द हजरात इनकी तरफ दौड़ पड़े, औरतें और बच्चे इनके सामने धाड़े मार मार कर रोने लगी। इनकी कैफियत को देखकर हजरत अबू लुबाबा रजी तआला अन्हु पर रिक्कतदारी हो गई। अब जरा उनका दिल जो है नरम पड़ गया कि अरे भाई कैसी सिचुएशन में जो है, इतने सालों से जिससे दोस्ती का ताल्लुक था उनको ऐसी सिचुएशन में देखकर जरा उनका दिल क्या हो गया, नरम पड़ गया। यहूदियों ने कहा, क्या आप मुनासिब समझते हैं कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले पर हथियार डाल दें, सरेंडर कर दें? उन्होंने कहा हाँ, और साथ ही में जो है इशारा करते हुए हलक की तरफ उन्होंने इशारा कर दिया, यानी कि वरना तुम क्या है, जुबा कर दिए जाओगे। मतलब ये था कि जुबा कर दिए जाओगे, लेकिन उन्होंने फौरन एहसास हुआ कि इशारा करके उन्होंने अल्लाह और इसके रसूल के साथ खयानत की है। यानी कि उनका वो जो एक इशारा है, उनके दिल में ऐसी गिल्टी पैदा हुई कि अरे मेरे को ऐसा शायद नहीं बोलना चाहिए था, तो उनको ये एहसास हुआ। वो सीधे मस्जिद नबवी पहुंचे और अपने आप को एक सुतून से बांध लिया और कसम खाई कि अब उन्हें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही अपने दस्ते मुबारक से खोलेंगे। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी इत्तला हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर वो मेरे पास आ गए होते तो मैं इनके लिए दुआएं मगफिरत करता, लेकिन जब वो वही काम कर बैठे हैं तो अब हम भी उन्हें छोड़े रखेंगे, यहाँ तक कि अल्लाह ही उनके बारे में कोई फैसला फरमाए। इधर तुवालत मुहासरा के साथ ही बनू खुरैजा के हौसले टूट गए। चुनाचे यानी कि कोई लड़ाई हुआ ना, झगड़ा हुआ, ठीक है, कोई जंग नहीं हुई, सिर्फ जो है मुहासरा करे, पर जब लंबा मुहासरा हुआ तो इसी से उनके हौसले क्या हुए, टूट गए। चुनाचे 25 रोज के बाद उन्होंने अपने आप को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले कर दिया और आप जो फैसला मुनासिब समझे करें। आपने मर्दों को बांध लिया, औरतों और बच्चों को अलहदा कर दिया। कबीले औस के लोग अर्ज परदाज हुए, हमारे इन हुल्फा पर एहसान फरमाइए जिस तरह खजरज के हुल्फा बनु खैनुका पर एहसान फरमाया था। यानी कि अब यहाँ पर उनके क्या बोलेंगे उनके फेवर में बात करने के लिए औस वाले आगे बढ़े, ठीक है, और क्या बोले कि उनके ऊपर थोड़ा सा रहम का मामला करिए, जैसा बनू खैनुका जो हजरत के हलीफ है उनके साथ आपने जो है रहम का मामला किया था। क्या करे थे, उनको बस एग्जाइल कर दिए थे, उनको बस शहर से जो है निकाल दिए थे, ठीक है, मदीने से निकाल के बाहर फेंक दिए थे। तो जिस तरीके से उनके साथ एहसान करे वैसा ही करिए। क्या आप लोग ये बात पर राजी नहीं कि इनके मुतालिक आप ही का एक आदमी फैसला करे? तो जब औस वाले इस तरीके से आगे बढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिक्वेस्ट करे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले कि ठीक है, मैं फैसला नहीं करूंगा, आप ही का आदमी आप ही में से जो है फैसला करेगा। तो वो लोग बोले कि क्यों नहीं, बिल्कुल हम इसके ऊपर राजी हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो मामला साद बिन माज के हवाले है।
यानी कि 7 दिन मुआज रजा ताला ने जो फैसला करेंगे वो फैसला मैं मानने पर तैयार हूँ। और उसके लोगों ने कहा हम इस पर राजी हैं। हजरत साद रजा ताला ने को गजवे खंदक में जो जख्म लगा था, याद है ना, उनको जो तीर लगा था जिससे उनकी बड़ी रग जो है कट गई थी, तो जख्म लगा था इस वजह से वो मदीने ही में थे। उन्हें उन्हें गधे पर सवार कर कर लाया गया। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुंचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने सरदार की जानिब उठो, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले कि जाओ जाकर उनको जो है वेलकम करो। चुनाचे लोग उठकर इनके इस्तकबाल को गए और उन्हें दोनों तरफ से घेर लिया और कहने लगे साद अपने हलीफों के बारे में हुस्न सलूक कीजिए। हजरत साद खामोश थे, कुछ जवाब नहीं दे रहे थे। जब लोगों ने गुजारिश की गुजारिश की भरमार कर दी तो बोले अब वक्त आ गया है कि साद को अल्लाह के बारे में किसी मलामतगर की मलामत की परवाह नहीं है। ये सुनकर बाज लोग वहीं से मदीना पलट आए और कैदियों की मौत का ऐलान कर दिया। जब हजरत साद उतर चुके और उन्हें बतलाया गया कि बनो खुरैजा की इनकी सालसी पर राजी है, यानी कि सालसी का मतलब क्या है कि वो जो है क्या बोलेंगे कि जज के तौर पर फैसला करेंगे, तो उन्होंने फैसला किया। क्या फैसला करें? मर्दों को कत्ल कर दिया जाए, औरतों और बच्चों को कैदी बना लिया जाए और अम्वाल तकसीम कर दिए जाएं। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुमने इनके बारे में वही फैसला किया है जो 7 आसमानों के ऊपर अल्लाह ताला का फैसला है। ये फैसला यहूदी शरीयत के मुताबिक बल्कि इनकी शरीयत के फैसले के मुकाबले में ज्यादा रहम व नरमी पर मबनी था। क्या था? ज्यादा रहम पर मबनी था। क्यों? क्योंकि क्रिटिकल टाइम पर जो गद्दारी उन्होंने किया उसके लिए उन्होंने यही डिजर्व करते थे। आज भी देखे कि हर एक कंट्री में यही है कि जो गद्दार होता है उसके लिए मौत की सजा ही होती है। तो अब उन्होंने जो गद्दारी की उसके ऊपर उनको जो है मौत की सजा सुनाई गई, कोई उनके ऊपर जुल्म नहीं किया गया। हजरत साद बिन मा और फिर यही फैसला किसका था? सात तो आसमान पे अल्लाह ताला का फैसला था। हजरत साद बिन माज रज़ी ताला अन्हु के इस फैसले के बाद बनु खुरैजा को मदीना लाया गया और बनु नजार की एक औरत जो हारिस की साहेबजादी थी के घर में कैद कर दिया गया और मदीने के बाजार में खंदकें खोदी गईं। फिर उन्हें एक एक ग्रो करके ले जाया गया और इन खंदकों में इनकी गर्दनें मार दी गई। इनकी तादाद 400 और कहा जाता है कि 600 या 700 के दरमियान थी। उन्हीं उन्हीं के साथ बनु नजीर का सरदार हुई बिन अख्तब भी मारा गया, क्योंकि ये यहीं पर जो है मौजूद था। हुई बिन अख्तब जो है हालांकि वो बनु नजीर का सरदार था, पर यहाँ पर जो भड़काने उकसाने के लिए जो आया था असद को, तो काब बिन असद को, तो यहीं पर उसके किले में था और वहीं पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल मुहासरा कर लिए, तो वो अटक गया बीच में, अंदर ही रह गया। तो उसके साथ जो है फिर ये हुई बिन अख्तब भी इसी में मारा गया। ये यहूद के उन 20 सरदारों में से था जिन्होंने कुरैश और गतफान को गजवे अहजाब के लिए तैयार किया था। फिर बनु खुरैजा के पास आकर उन्हें अहद छिकनी पर वरगलाया था। यहाँ तक कि उन्होंने मुसलमानों की जिंदगी के मुश्किल तरीन औकात में इनके साथ गद्दारी की और गद्दारी करते वक्त हुई से ये शर्त लगाई थी कि ये भी इनके साथ रहेगा और जो हशर उनका होगा वही हशर इसका भी होगा। चुनाचे मुहासरा और हथियार डालने के दौरान में ये भी उनके साथ कत्ल कर दिया गया। बनु खुरैजा के चंद अफराद हथियार डालने से पहले मुसलमान हो गए थे। इनसे कोई तआरुज नहीं किया गया। बाज लोगों को हिबा करवा लिया गया था, उन्हें भी छोड़ दिया गया और वो मुसलमान हो गए, यानी कि जो मुसलमान हो गए उनको छोड़ दिए। और जो दूसरे जो है जिसको यानी कि जो मुसलमान सहाबा इकराम है वो बोले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आके कि ये जो फला शख्स है इसके ऊपर मेरा एहसान है, इसको आप छोड़ दीजिए, तो आप सल्लल्लाहु वैसे लोगों को भी छोड़ते चले गए। इनकी एक औरत भी कत्ल कर दी गई क्योंकि वो चक्की का पार्ट फेंक कर हजरत खल्लाद बिन सुवैद को कत्ल कर दिया था, तो जान के बदले जान में उसको भी जो है कत्ल कर दिया गया। हथियार और अम्वाल जमा किए गए। 1,500 तलवारें, 300 जिरहे, 2,000 नेजे, 500 ढाल और बहुत सा सामान, बहुत से बर्तन और ऊंट और बकरियां जमा हुई। आपने खजूरों यानी कि जो दरख्त और कैदियों समेत इन सब का खुम्स निकाल कर यानी कि फिफ्थ हिस्सा निकाल कर बकिया माले गनीमत यानी कि निकाल कर बकिया माले गनीमत फौजियों पर तकसीम कर दिया।
जो पैदल था उसे एक एक हिस्सा और जो शह सवार था यानी कि जो घोड़े पर था उसको तीन हिस्से मिले। यानी कि घोड़े का दो हिस्सा होता है, इंसान का एक हिस्सा होता है, एक हिस्सा इसका और अपना और दो हिस्से इसके घोड़े के। कैदियों को नजद भेजकर इनके बदले हथियार खरीद लिए गए। अलबत्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनमें से हजरत रेहाना बिनते जैद बिन उमरो बिन खुनाफा को अपने लिए मुंतखब कर लिया। फिर कहा जाता है कि उन्हें अपनी मिल्कियत में रखा और कहा जाता है कि उन्हें आजाद करके शादी कर ली। हजरतुल विदा के बाद इनका इंतकाल हुआ। कौन? रेहाना बिन जैद। और ये किससे थे? ये बनू नजीर और बनू कुरैजा से ये बिलोंग करते थे। जब बनू कुरैजा का काम तमाम हो चुका तो बंदा सौले हजरत साद बिन माज रज़ी ताला अन्हु की दुआ कबूल हो गई। तो अब यहाँ पर बंदा सौले कौन है? सौले यानी कि नेक जो बंदा है वो साद बिन माज रज़ी ताला अन्हु है। क्या दुआ करे थे कि अल्लाह ताला मेरे को मौत ना आए जब तक के बनू कुरैजा से मेरी आंखें ठंडी ना हो जाए। तो अब अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल की, आंखें उनकी ठंडी हो गई। वो मस्जिद नबवी के एक खेमे में थे ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब ही से इनकी इयादत कर लिया करे। और इनके ऊपर एक अब यहाँ पर क्या हुआ कि इनके ऊपर एक बकरी गुजर गई जिससे जख्म उनका खुल गया, खुलकर हसली के पास से खून बह निकला और इस कदर खून निकला कि वो वफात पा गए। इनका जनाजा मुसलमानों के साथ फरिश्तों ने भी उठाया और इनकी मौत पर रहमान का अर्श लरज उठा। तो ये वो सहाबी है जिनके जनाजे में फरिश्ते शामिल थे और ये वो सहाबी है जिनके मौत पर अर्श जो रहमान का जो अर्श है वो लरज उठा। इधर अबू लुबाबा पर 6 रातें गुजर चुकी थी। नमाज के लिए इनकी बीवी उन्हें खोल देती थी। इसके बाद वो पलट कर अपने आप को सुतून से बांध लेते थे। इसके बाद हजरत उम्मे सलमा रज़ी ताला अन्हा के मकान में इनकी कबूलियत तौबा की बशारत नाजिल हुई। हजरत उम्मे सलमा ने उन्हें ये बशारत दी तो लोग उन्हें खोलने के लिए दौड़ पड़े मगर उन्होंने इनकार कर दिया और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा उन्हें कोई ना खोलेगा। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज फजर के लिए निकले तो उन्हें खोल दिया। गज़वे बनू कुरैज़ा के बाद मुसलमानों की मजीद कई अस्करी कार्रवाइयां अंजाम देने पड़े। इनमें अहम कार्रवाइयां हज़्बे सेल है, तो जो इंशाल्लाह हम लोग जो है नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। नेक्स्ट क्लास में नहीं बल्कि आप लोग एक काम ऐसा करें कि जितने भी वाकयात है अब यहाँ पर टोटल जो कार्रवाइयाँ हैं 4 के बारे में यहाँ पर जिक्र आ रहा है, ये आप एज ए होमवर्क के तौर पर ले लीजिए। ठीक है? एक तो जो है अबू राफे सलाम का जो है कत्ल किस तरीके से हुआ, सहाबा इकराम कैसे स्मार्ट अंदाज में जो है गए और जाकर उसका कत्ल करे, बहुत ही इंटरेस्टिंग वाकया है, जरूर इसको जो है आप लोग पढ़ लीजिए। उसके बाद जो है सैयद यमामा उसामा बिन उसाल की गिरफ्तारी, ये जो है यमामा के सरदार थे। सैयद यमामा बताओ, यमामा के सरदार थे जिनका नाम क्या था? सुमामा बिन उसाल। ठीक है? सुमामा बिन उसाल। तो इनको सहाबी लेकर आकर क्या करे, कैद कर लिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की नीयत से वो निकले थे तो कैद करके जो है मस्जिद नबवी में बांध लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकर पूछे क्या हाल है भाई, इस्लाम कबूल करना है? तो वो बोले मेरे को रिहा कर दो तो तुम्हारे साथ भी अच्छा मैं मामला करूंगा, अगर तुम मेरे को कत्ल करेंगे तो मेरे भी लोग पीछे हैं, मैं सरदार हूँ यमामा का, वो लोग आकर तुमको कत्ल करेंगे। तो पहले दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछे, दूसरे दिन भी यही जवाब, तीसरे दिन भी यही जवाब, फिर 3 दिन के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको खोल दिए। तो वो जाते हैं गुस्ल करते हैं और आकर नमा आकर जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर इस्लाम कबूल करते हैं। क्योंकि 3 दिन से क्या है वो, एक तो सहाबा इकराम का हुस्ने सुलूक और सहाबा इकराम की मेहमान नवाजी और फिर जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबा इकराम का जो किरदार है और जो इबादतें हैं जो अंदाज है सारी चीजें वो अपने आंखों से मुशाहदा कर रहे थे, वो इस्लाम कबूल करते हैं। तो बड़ा जबरदस्त इनका भी जो है वाकया है, वो भी आप लोग जो है चेक करिए। और फिर क्या है कि यहाँ पर जो रजी के टाइम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के साथ जो गद्दारी करे और फिर किस तरीके से सहाबा इकराम को जो है धोखे से कत्ल करे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके उनके उनसे बदला लेने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर जो है निकलते हैं। और उसका जो वाकया है वो भी आप लोग जो है पढ़िए कि जंग तो नहीं होती है
अलबत्ता एक धाग उनके पर बैठ जाती है। और सरिये ऐस या अबुल आस जो है इसको कहा जाता है, जिसके अंदर जो है अबुल आस जो जैनब रज़ियल्लाहु अन्हा के शोहर थे, उन्होंने क्या है कि एक जो है लश्कर से वापस आते रहते तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाता, उनके साथ बहुत ज्यादा जो है सामान भी रहता, तो वो जो है यहाँ पर रिक्वेस्ट करते कि आप जो है छोड़ दीजिए, मैं इस्लाम कबूल करने के लिए तैयार हूँ। तो यहाँ पर उनके जो है कबूल इस्लाम का जो है वाकया हमको मिलता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दामाद है तो कैसा इस्लाम कबूल करते हैं वो आप लोग यहाँ पर देख लीजिए। ये था इम्पोर्टेंट वाकयात जो गजवे खंदक के बाद पेश आई। ये चार इम्पोर्टेंट वाकयात है, इसकी डिटेल्स आप लोगों को खुद पढ़ लेनी है, ठीक है, खुद पढ़ लेने के। नेक्स्ट इंशाल्लाह हम जो क्लास है उसके अंदर हम लोग जो है गजवे बनू मुस्तलिक के बारे में हम देखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जो जुवेरिया रज़ी ताला ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में जो आती है तो उसके क्या वजूहात बनते हैं वो हम देखेंगे। और जो उम्रा के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले और सुलह हुदैबिया का जो वाकया जो इम्पोर्टेंट बहुत इंपॉर्टेंट वाकया है, इनफैक्ट जो टर्निंग पॉइंट ऑफ जो है इस्लाम हिस्ट्री में बहुत ही बड़ा टर्निंग पॉइंट था, तो उसके बारे में हम लोग इंशाल्लाह अपनी नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तो होपफुली आपको जो है पूरा गजवे खंदक और खंदक में जो गद्दारी करे खुरैजा बनू खुरैजा ने तो उनका जो अंजाम हुआ ये पूरा नक्शा आप लोगों के जहन में आ गया होगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे भी ईमान को मजबूत करे, आखिरत का यकीन हमारे दिल में पैदा करे, आखिरत की तड़प के खातिर हमको दुनिया में अमल उसके मुताबिक करने की तौफीक अता फरमाए, और हर हालात में अल्लाह ताला से दुआ करने वाला, अल्लाह की तरफ रुजू करने वाला, अल्लाह पर तवक्कल और भरोसा करने वाला, और अल्लाह ताला ही से मदद की उम्मीद रखने की तौफीक अल्लाह ताला हमको अता फरमाए। हमारे दिलों को भी अल्लाह ताला साबित कदम रखे, हमारे ईमान पर मजबूत रखे। अल्लाह ताला हमको जो भी हम आमाल करते हैं अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाए, और जो हमारे से खता और गुनाह और कमी हो जाती है अल्लाह ताला उसे हमसे दरगुजर फरमाए, अल्लाह हमसे खुश और राजी हो जाए। इस महफिल को इस जो है मजलिस को अल्लाह ताला हमारे लिए आखिरत में फलाह का जरिया बनाए, कामयाबी का और दर्जात का जरिया बनाए, और दुनिया में खैर और बरकत का अल्लाह ताला जरिया बनाए। अल्लाह ताला तो हमसे खुश और राजी हो जा। आमीन सुम्मा आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله next class میں آپ لوگوں سے ملاقات